Good morning, students. How are you? I am Shilpi ma'am from Little Flowers Academy. क्लास UKG। आज हम आप लोगों को आपकी इंग्लिश की टेक्स्ट बुक पढ़ाएंगे। आपकी इंग्लिश की टेक्स्ट बुक के नाम क्या है? प्री प्राइमर। तो इसमें हम लोग पहले भी साउंड आपको बताया गया है होता है, तो इसमें से आपको AEIO बताए। तो आज हम क्या बताएं आपको? यू बताएंगे। आज क्या बताएंगे? यू। आप लोगों को तो ये पता ही है वावल कितना होता है? 5 होता है। AEIOU। तो ये आपको याद है। तो इसी की साउंड की इसमें साउंड ऑफ वावल यू। यू है तो यू का साउंड होता है, क्या होता है? चलिए हम लोग लेट्स रीड। JUG जा। JUG जा। जाग मीन्स क्या है? जाग मीन्स जग। जाग मीन्स जग। BUG बाग। बाग मीन्स कीड़ा। बाग मीन्स कीड़ा। NUT नाट। नाट मीन्स बादाम। नाट मीन्स क्या है? बादाम। HUT हाथ। हाथ मीन्स झोपड़ी। हाथ मीन्स झोपड़ी। CUP काप। काप मीन्स काप। जिसमें हम लोग चाय पीते हैं ना, उसे काप कहते हैं। PUP पाप। पाप मीन्स पिल्ला, मतलब कुत्ता का बच्चा पिल्ला होता है। PUP पाप होता है पिल्ला। BUN बान। बन मीन्स बन रोटी, जो पाव रोटी बोला जाता है। ठीक है, बन है पाव रोटी। SUN सान। सान मीन्स सूरज। सान मीन्स क्या है? सूरज। SUM साम। साम मीन्स क्या है? जोड़ना। साम मीन्स क्या है? जोड़ना। RUB राब। राब मीन्स रगड़ना। राब मीन्स क्या होता है? रगड़ना। JUMP जंप। जंप मीन्स कूदना। जंप मीन्स क्या है? कूदना। PUMP पंप। पंप मीन्स क्या होता है? पंप होता है जिसमें पानी भरा जाता है। पंप चला के जो जाता है। DUMP डंप। डंप मीन्स है ढेर। डंप मीन्स क्या है? ढेर। LUCK लाख। लाख मीन्स भाग्य। लाख मीन्स क्या होता है? भाग्य। DUCK डाक। डाक मीन्स बतख। डाक मीन्स क्या होता है? बतख। तो आपको तो एक बार हमें इसको रीड करके मीनिंग बताया। अभी हम लोग और अच्छे से पढ़ते हैं। JUG जार। BUG बाग। NUT नाक। HUT हाथ। CUP काप। PUP पाप। BUN बान। SUN सान। SUM साम। RUB राब। JUMP जाम। PUMP पाम। DUMP डाम। LUCK लाख। DUCK डाक। अंडरस्टूड? तो आपको तो इतना यू साउंड और भी आपकी टेक्स्ट बुक में दिया है, आपको और अच्छे से पढ़ना है। और इसमें एक चीज हम लोगों को आज आप लोगों को करा रहे हैं, मैथ। क्या करा रहे हैं? मैथ। मैथ मैच करना है। देखिए इसमें क्या है? इसमें कुछ पिक्चर ड्रॉ किए और इसमें कुछ राइट किए। MUG माँ। GUN गान। SUN सार। BUS बार। इसमें एक देखिए गान का पिक्चर है, इसमें बास का पिक्चर है, इसमें मग है, इसमें सान है। तो आपको मैच करना है, मिलाना है। तो आपको तो मैच करना बहुत अच्छे से आता है बच्चे। तो चलिए हम लोग भी मिलाते हैं। MUG माँ। माँ का है मैच हो गया। GUN गान कहाँ पर है? गान पे मिला दिए। SUN सान कहाँ पर है? सान पे मिला दिए। BUS बास कहाँ पर है? बास पे मिला दिए। ठीक है, मैच हो गया ना? अभी पूरा मैच हो गया। ठीक है, तो आप लोग ये सब बहुत अच्छे से पढ़िएगा। थैंक यू।